जय श्री श्याम सभी को। क्या आपको पता है, अगर हम रात को राजमा भिगोने भूल जाएं और बच्चों की डिमांड हो कि हमने राजमा चावल ही खाने हैं तो हम क्या करेंगे। तो देखो मैंने यहाँ पे क्या किया है, मैंने राजमा भिगोए नहीं थे और इधर मैंने फटाफट से क्या किया, तेल को गर्म किया, उसमें मैंने प्याज और उसी के अंदर मैंने जिंजर गार्लिक और हरी मिर्च को मैंने चॉप कर लिया था। गर्म तेल में मैंने उसको डाल दिया। उसके बाद मैंने सारे नमक, मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर, गरम मसाला डाल दिया और उसके साथ साथ ही मैंने डाल दिए चॉप किए हुए टमाटर। तो इसके अंदर मैंने कच्चे जो मैंने भिगोए नहीं थे, मैं भिगोना भूल गई थी, वो मैंने इसके अंदर राजमा डाल दिए। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे 4 गिलास पानी और हम इसको लगवा देंगे 4 सीटी। 4 सीटी लगवाने के बाद आप इसको सिम पे 1 सीटी और दिलवा देना और आपके राजमा तैयार हैं। आप इसको सर्व कर सकते हैं चावल के साथ। तो देखो हमारे 4 सीटी में राजमा तैयार हो गए हैं। अगर आप भी भूल जाओ ऐसे राजमा भिगोने तो आप इसको ऐसे बना सकते हो और सच में बहुत टेस्टी बनते हैं। मेरे कहने पे आप एक बार ट्राई करना। जय श्री श्याम सभी को, बाय बाय सभी को।